आज बनाऊंगी तिल की चिक्की। खाने में इतना टेस्टी होता है और मुझे बहुत पसंद है। तो इसके लिए क्या करना है, एक पैन में थोड़ा सा तिल को रोस्टेड कर लेना है और उसमें थोड़ा सा घी ऐड करना है। चॉप किया हुआ ड्राई फ्रूट फ्राई कर लेना है। ड्राई फ्रूट जो है ऑप्शनल है। और उसी पैन में थोड़ा सा गुड़ डालूंगी। गुड़ को अच्छे से मेल्ट करना है। जैसे अच्छे से मेल्ट हो जाता है उसमें ऐड करना है तिल और ड्राई फ्रूट। अच्छे से मिक्स करके जो बटर पेपर है उसके ऊपर डालना है और जैसे ठंडा हो जाता है उसका पीसेस निकाल लेना है और रेडी हो जाता है तिल चिक्की। वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक यू।